ये क्या आवाज हुआ? अरे हाँ निकालो निकालो। अरे शेर का आवाज निकाला सही, वेरी गुड। फिर से निकाल के दिखाओ। शेर का आवाज ऐसे होता है, शेर का आवाज। ये काफी टैलेंट बच्चे हैं मेरे जी। अच्छा। जैसे कि अभी क्या हो रहा है ना, स्कूल छुट्टी होने वाला है और हम लोग ओरल कर लिए हैं, मिल गया है, होमवर्क मिल गया है, सब कुछ कर लिए। तो कुछ एक्स्ट्रा एक्टिविटी हो रहा है। एक्स्ट्रा एक्टिविटी में क्या करने वाले हैं हम लोग? आवाज निकालने वाले हैं। जैसे मुर्गी की आवाज निकालो, मुर्गा का कैसे निकालोगे? चलिए निकाल के बताओ एक एक को। हम किसी को बोलेंगे, वहां से नाम पकड़ेंगे, आएंगे। चलो सौर्या कम, सौर्या सामने। कौन सा आवाज निकालोगे? ये क्या आवाज हुआ? अरे ये भगवान। अच्छा क्या आवाज निकालेगी? कॉक मैंने मुर्गा का आवाज निकालो। कुकरुकू, वेरी गुड, गो। किसकी आवाज निकालोगी? क्या चीज का आवाज है? बिल्ली का, वेरी गुड। चलो अब ऐसे नहीं, शेर का आवाज निकालो। शेर का आवाज निकालो। वेरी गुड, क्लैपिंग। चलो नेक्स्ट। चलो है कम। तुम निकालो आवाज पक्षी का। पक्षी का कैसे निकालोगी? निकालो, कैसे निकालोगी? वेरी गुड। इधर क्लैपिंग। जो निकाल ले रहे हैं इधर आते जाएंगे। नेक्स्ट तुम क्या निकालने वाले हो? आवाज घोड़ा का निकालो। अच्छा तुम अपने से बताओ क्या चीज का आवाज निकालोगे? निकालो। वेरी गुड, क्लैपिंग। चलो भाई, चलो नेक्स्ट तुम क्या चीज का निकालोगे? बंदर का निकालो। तो करता है, निकालो। अच्छा तुम ऐसे करो, दिखाओ, मछली का इशारा करके दिखाओ। चलो आवाज नहीं निकालना है तुमको, इशारा करके निकाल के दिखाओ मछली का। ऐसे हाँ तुम जाके दिखाओ। देखो ये अनन्या बता रही है मछली का कैसे बता रही है। वाह वेरी गुड। हाँ करके दिखाइए ऐसे। देखो ये मछली है, ऐसे मछली। वैसे करो। चलो तुम करके दिखाओ। अब रुको अनन्या, तुम करके दिखाओ। गुड। चलिए अच्छा तुम तारे टिमटिमाना का कैसे निकालोगे? तारे टिमटिमाना कैसे करोगे आकाश? आनंद ऐसे। वाह वेरी गुड। नेक्स्ट चलो तुम। ये बच्चा बोलता नहीं है ना, लेकिन बोलने का प्रैक्टिस करवाते हैं इसको। वाह तारा का आवाज निकालो। अच्छा चलो तुम बोलो, मम्मी बोल के दिखाओ। अच्छा चलो पापा बोल के दिखाओ। वाह वेरी गुड, क्लैपिंग। साइड। चलो सुधीर कौन सा आवाज निकालोगे तुम? मुर्गी का। निकालो जल्दी निकालो। अच्छा चलो नेक्स्ट तुम क्या चीज का निकाल रहे हो? हाँ नहीं चिड़िया का तुम निकालो। बहुत सारे चिड़िया मान लो चू कर रहा है। चलो चिड़िया का निकाल दो। वेरी गुड। साइड हो जाओ। दूसरा लाइन बनाते जाओ। दूसरा लाइन बनते जाएगा। दूसरा लाइन तुम क्या चीज का आवाज निकालोगे? ये का चिड़िया का आवाज हुआ। अच्छा गुड। नेक्स्ट सॉरी आर्या को, तुम क्या चीज का आवाज निकालने वाले हो? बंदर। क्या चीज का निकालोगे? अच्छा तुमको पापा कैसे बोलते? पापा की आवाज निकाल के दिखाओ। पापा। नहीं पापा तुम्हें कैसे मान लो कहते ना, सौर्या आर्या यहाँ सुनो। कैसे निकालते पापा? कैसे बोलते तुम्हें? मम्मी अच्छा कैसे बोलती है? खाने के लिए कैसे बोलती है? मम्मी अगर बोलती है मान लो कि खाने आओ सौर्या आर्या, तो कैसे तुम्हें बुलाती है खाने के लिए? बोलो। रुको जी बोलने दो इसको। हाँ कैसे?
इसको मत छुओ ना जी। हाँ चलो बोलो, जोर से आवाज में। अरे बेटा खाने आओ, वेरी गुड। अच्छा एक सेकंड। किसका मम्मी और कैसे बुलाती है? चलो तुम बताओ तुम्हारा मम्मी कैसे बुलाती है खाने के लिए? बुलाओ, बोल के दिखाओ। खाने के लिए कैसे बुलाती है? कैसे क्या कह के बोलती है? मनीष गुप्ता तो नहीं बोलती होगी, झूठ बोल रहा है। कहती है? अरे भाई ए रुको, इसका मम्मी सुनो ना कैसे कहती है इसको। हाँ कैसे कहती है? मनीष गुप्ता खाने आओ, वेरी गुड। अच्छा ठीक है, पापा कैसे बोलते हैं? ये पीछे से चलो तो जी, उधर से चलो तो जी, ऐसे हो रहा है। हाँ कैसे पापा कैसे बोलते हैं? हाँ ये क्या करके लगे हो तुम? पापा बात करते होंगे ना, कैसे बोलते हैं? पीछे वाली लड़की। अच्छा चलो तुम्हारा हो गया। चलो रुको, चलो प्रिंस कुमार चलो तुम कुछ। ये बच्चा बोलता नहीं है लेकिन बोलने का प्रैक्टिस करवाया जा रहा है, ये बच्चा भी बोलता नहीं। रुको, हाँ चलो प्रिंस बोलो। अरे ये हाय बोल रहा है केवल, हाय। अच्छा सुनो बोलो, कुछ भी बोलो, चिल्लाओ कस के, आवाज में चिल्लाओ, जल्दी चिल्लाओ, चिल्लाओ, ओपन योर माउथ। अच्छा चलो नेक्स्ट दूसरा लड़की आएगी। नेक्स्ट चलो दिव्या, तुम निकाल के मुझे दिखाओ, शेर का आवाज निकाल के दिखाओ, शेर का। कि तुम्हारी मम्मी कैसे बुलाती है खाने के लिए? तुम्हें क्या कह के बुलाती है? बोलो जल्दी, कैसे कहती है? सर नन्हे ऑफिस में गई है। अच्छा चलो ठीक है, मम्मी नहीं मान ले, बोलती है। चलो तुम मुर्गा की आवाज़ निकाल के दिखाओ। अरे आवाज में, एकदम आवाज में, कुकरुकु कैसे? कुकरुकु, वेरी गुड, क्लैपिंग। चलो जी सत्यम, तुम्हारा मम्मी कैसे बोलती है कि खाने के लिए कैसे बुलाए? रुको ना, चुप रहो, हमको मत बताओ, कहो कि पिटाई होगा उसका। चलो सत्यम तुम बताओ कि नहीं, तुम्हारा मम्मी कैसे बुलाती है खाने के लिए? आए जल्दी आओ, देर हो तो जल्दी आओ। अच्छा और तुम क्या बोलते हो? तुम कैसे बोलते हो? हैं? अच्छा पढ़ने के लिए कैसे बोलती है? रुको ना, कैसे बोलती है? जल्दी जो स्कूल। अच्छा नहाने के लिए कैसे बोलती है? ये बच्चा अपने से रहता है। ये बच्चा न्यू। आपकी मम्मी कैसे खाना खाने के लिए बुलाती है? हाँ आ जाओ मुन्ना बेटा खाने आओ, वेरी गुड। एक सेकंड, चलो नेक्स्ट। अच्छा एक चीज, कोई चीज़ का आवाज़ निकाल के दिखाओ। क्या चीज़ का आवाज़ निकालोगे? ये क्या चीज़ का आवाज़ है? वाह वेरी गुड, बिल्ली का आवाज़ है। गुड। नेक्स्ट। हाँ चलो, आपको मम्मी कैसे बुलाती है खाने के लिए? आओ खा ले। बच्चे मेरे बड़ी मन के सच्चे हैं भाई। अच्छा नेक्स्ट, क्या चीज़ का आवाज़ निकालना चाहोगी? म्याऊ। क्या चीज़ का आवाज़ है ये? बिल्ली का। अच्छा ठीक। मेरे बच्चे जो है ना मन के बहुत सच्चे हैं। चलो विशाल कुमार, चलो आप बताओ कि मम्मी कैसे बुलाती है खाने के लिए? आप खा लो। अच्छा कोई चीज़ का आवाज़ निकाल के दिखाओ, क्या चीज़ का आवाज़ निकालना? ये क्या चीज़ का आवाज़ है? वाह मुर्गी का। कुछ बच्चों में लड़ाई कर रहे बैठने के लिए। अच्छा हाँ अर्चना कुमारी, सही बताना, आपकी मम्मी कैसे बोलती है, बुलाती है खाना खाने के लिए? जब बारी आती है तो कैसे मम्मी बोलती है? क्या कह के बुलाती है तुम्हारी मम्मी? कहती है ना, हाँ आओ खा लो। पापा से कैसे बात करती है? पापा से जैसे बात करती हो वैसे ही बताना है। पापा तुमको कुछ बोलते हैं तो कैसे बात करती है पापा से? हाँ अच्छा पापा मान लो कभी खाने के लिए बुलाते हैं? पापा खाने के लिए बुलाते हैं, कैसे बोलते हैं? हाँ वाह वेरी। अच्छा क्या चीज़ का आवाज़ निकालना चाहोगी? बिल्ली का। निकालो। म्याऊ। म्याऊ क्लैपिंग।
चलो, अब सुनो सुनो सुनो, अब ये भाई बैठने के लिए लड़ाई कर रहे हो, अब बैठे बैठे चलो बताओ, ये बताओ व्हाट इज दिस, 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 टाइगर, टाइगर का आवाज निकालो, हाँ निकालो निकालो, अरे इस शेर का आवाज निकाला, सही, वेरी गुड, फिर से निकाल के दिखाओ, शेर का आवाज ऐसे होता है, शेर का आवाज, ये काफी टैलेंट बच्चे हैं मेरे जी। अच्छा अच्छा अच्छा, फिर से निकालो, ये अनन्या बहुत अच्छी लड़की है, मुर्गे का निकालो, अरे भाई मेरे अरे सौर्या सौर्या सौर्या, एक बार फिर से निकालो बाबू, अरे वाह वेरी गुड, तब तक के लिए